ठीक है। अगर आपके पास अच्छा वाला रंगा हो तो रंगा भारतीय या वो एक और आता है वो यूज करो, नहीं तो पीपीडी हो पीपीडी यूज करो। तो पीपीडी लगाना है थोड़ा सा, पीपीडी यहाँ पे चारों तरफ लगाना है आपको, ठीक है। चारों तरफ लगाने के बाद देखो ओरिजिनल कनेक्टर है कंपनी का, पहली बार निकल रहा है, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि एक बार लगाया हो और आसानी से निकला, तो ये थोड़ा आसानी से नहीं निकलेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। और आयरन का टेम्परेचर थोड़ा सा रखने में 420 425 रख सकते हो, ठीक है। 450 तक रख सकते हो। 50 भी रखो। अब एक हाथ से आपको ट्यूजर लेना है, ठीक है। तो पहले आपको पूरे में क्या करना, पीपीडी यहाँ पे चारों तरफ लगाना है, जहाँ से सपोर्ट होता है यहाँ पे पीपीडी, ठीक है। यहाँ पे पीपीडी और हर जगह पीपीडी आपको लगाना पड़ेगा, और यहाँ पे पीपीडी, ठीक है। तो ध्यान दें हमें हर तरफ पीपीडी लगाना पड़ेगा। तो इसको चारों तरफ आपको आयरन चलाना, ठीक है, ताकि पूरे में बराबर हीट चलती रहे, ठीक है। समझ में आया? अगर एक सेट करेंगे तो नहीं होगा। जैसे मैं यहाँ पर देखो एक सेट कर रहा हूँ, जल्दी से करना पड़ेगा। हाँ थोड़ा जल्दी देखो निकला, कितना प्यार से निकला, एकदम प्यार से निकला, ठीक है। इससे क्या सीखने को मिला, क्लीन डिसऑर्डर वायर यूज करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको डिसऑर्डर वायर यूज करना पड़ेगा। यहाँ पे एसएमडी नहीं आप चलानी है, आपको एसएमडी लगाना ही नहीं है। बताओ ये प्रोसेस देखने को मिला तुम्हें कहीं कि नहीं? पहले इसके अलावा कहीं देखने को मिला? यूट्यूब पे तुम्हें मिले होंगे बस एमआई। अब हम क्या चेक करेंगे, जहाँ पे शॉर्टिंग थी यूएसबी आईडी और डी आपका डी डाटा माइनस डीएम पे, तो हम यूएसबी लाइन वाइज चेक करेंगे। यहाँ पे शॉर्टिंग दिखा रहा था तो चेक करते हैं। शॉर्टिंग देखो अभी भी क्या है, शॉर्टिंग है, ठीक है, और इसमें भी शॉर्टिंग है, ठीक है।